Hi, Shubhangi. Such a wonderful platform that Shama, hi, good evening. That SGR and the Raisoni Group have put up and it's a pleasure and an honor to be a part of it. There have been some very, very amazing and some very illustrious speakers, all, not just online but even otherwise on this platform. So it is a great delight. Hi, Rahul. So we have about 2 more minutes. We start exactly at 5, right? Dr. Mrunal, are you online? If you are, I'm having coffee from the mug that you guys gave me during the literature festival. So, thank you. So where are you guys from? So just, just your cities. Which part of the country, which part of the world are you from? So I'm from Mumbai. Hello, Dr. Murrell. So I'm from Mumbai. What about you guys? Okay, awesome. So, am I audible? Do I need to increase my volume, reduce my volume? Is this fine? Okay, Nagpur, Delhi. Super. Hi, Sejal, Prajwal, Priyadashi. Super. Okay, so we have 5 o'clock on the watch, and let us begin. Okay, thanks, Shama. Thank you so much. Okay, so first of all, I'd like to begin by thanking the SGRKF, the foundation, the Raisoni Group, and especially Dr. Mrunal, for including me in this wonderful story. I've known them just for a while, but incredible respect for the work that they are doing, and just amazed at the amount of warmth that I've received every time I've interacted with them. So this is indeed a pleasure and a delight. Okay, so let me quickly, for those of you who I've not interacted with earlier, many of you may not know me. So my name is Saurin Desai. The first 20 years of my life, I spent studying how to be an engineer. So I'm a production engineer from Mumbai University, and I'm 40 now. So I spent the next 20 years studying how to be an imagineer, right? So that's imagination and engineering coming together. So I imagine from here, and not always successfully, but I try to apply from here, my heart. Yeah. So that's what I do. I'm a writer. I'm a story crafter. I'm a published poet. I write comics. I've worked with brands in terms of coming up with ideas for their business. I craft business stories. Also, I teach. I teach, empower
individuals and groups on how they can be more creative, how they can come up with ideas, how they can learn to bring in more ideation, more creativity, more joy, more writing, more reading, more learning into their everyday work and life, right? So that's what I do. When Dr. Mrinal and the SGR Foundation, when they wanted me to come up with something that would be a mix of what's passionate for me and what's useful, I could think of nothing better than creativity will save us, right? So let me just quickly jump into what is it that I mean when I say that creativity will save us. Okay, so now we all know that these are challenging but very interesting times, right? And there are three themes that are relevant to our subject for today, right? So one, we are in an unprecedented time. Perhaps the first time in our life that every single one of us can be a threat to every person around us. And that is scary. But I don't think there's anything more that I really want to add to that. We all know more than we need to about everything that's going around. Two, the future has never been this unpredictable for nearly all of us. And it's not just the virus, not just the economy. Every single aspect of our life has been left with a question mark. Except one. And that is our ability, need, and willingness to be compassionate. We always feel that a time of crisis will bring out the worst in us. And sometimes it does. But it also brings out the best. And you can just go online, you can talk to people around you. I'm sure you know many stories. You've done more than your part. But there are so many inspiring, heartwarming, and unbelievable stories of awesomeness. You know, I just love the word, awesomeness. Yeah. It's all around us, right? And I have a theory, and I'm not the only one, but I have this theory that compassion flows from a space of creativity. Okay, now I am not saying that only creative people are compassionate. That's not what I mean. But what I do mean is that compassion and creativity both need immense amount of energy, and both come from a place of unlimited possibilities. And it is that unlimited possibilities that allows you to be compassionate, allows you to be creative, right? Let me get a sense of who you are and what you do, as I said earlier as well. So Vandana, Sachin, Rekha, hi, Priya, Divyanshi. Okay, so आप में से कितने लोग ये सोचते हैं कि जो आर्टिस्ट होते हैं वो ही क्रिएटिव रहते हैं, और अगर आप आर्टिस्ट नहीं हो तो आप क्रिएटिव नहीं हो? आप में से कितने लोग ऐसा सोचते हैं कि अगर आप क्रिएटिव होंगे तो मतलब आर्टिस्ट होंगे तो क्रिएटिव? कितने लोग ऐसा सोचते हैं? ओके एंड आप लोग में से कितने लोग ऐसा सोचते हैं कि क्रिएटिविटी जो है वो फिक्स्ड है, कि आप या तो क्रिएटिव हैं या क्रिएटिव नहीं है? अगर आप क्रिएटिव नहीं है तो क्रिएटिव नहीं है, और अगर आप क्रिएटिव है तो आप आर्टिस्ट हैं. सो ऐसे कितने लोग सोचते हैं कि क्रिएटिविटी एक फिक्स्ड ट्रेट है जो बदल नहीं सकती है, आप यू आर बॉर्न विद इट? ओके, सो कमेंट्स कुछ अटक गए हैं, एक मिनट. क्यों ऐसा हो रहा है? सॉरी. ओके, आई थिंक यू आर बॉर्न. ओके, नो. ओके, सो yes, you don't think that that is so, which is fantastic. Some people feel that you are born with a limited amount of creativity, but ye sach ye hai, and ye sirf meri baat nahi kar raha hu, duniya bhar ke jitne bhi log is cheez ko follow karte hain, is cheez ko samajhte hain, wo ye kehte hain ki hum log sab creative hai aur hum sab aur creative hote ja sakte hain. theek hai, now
एक एक एग्जांपल देता हूँ, एक एग्जांपल देता हूँ, ठीक है। एक एक बंदा एक दुकान में गया, हार्डवेयर स्टोर की दुकान में गया, और उसने कहा कि मुझे एक हैमर चाहिए, हथौड़ा चाहिए। तो दुकानदार ने कहा कि हथौड़ा नहीं है। उसने कहा अच्छा ठीक है, मैं जाता हूँ। तो दुकानदार ने कहा एक सेकेंड, आपको हथौड़ा किस लिए चाहिए? तो उसने कहा ऑब्वियसली नेल्स के लिए, कुछ नेल्स हैं, मुझे नेल्स को हैमर करना है, और हथौड़ा का और क्या काम है। उसने कहा ठीक है, लेकिन आपको हथौड़े से किस कील का जो मारनी है सही है, लेकिन किस चीज़ के लिए लगाना क्या है आपको दीवार पे, तो काम क्या है उसका? तो उसने कहा मुझे एक शेल्फ है वो दीवार पे लगाना है। उसने कहा ये बात है, नो प्रॉब्लम, हमारे पास ये एक नेल फ्री ग्लू है, आप वो लेके भी उसको जैसे हथौड़े से कील से आप लगा सकते हैं, इसी तरीके से लगा सकते हैं। तो पॉइंट ये हुआ कि अगर जो दुकानदार है उसने अगर ये नहीं सोचा होता कि हथौड़े की कुछ कुछ एप्लीकेशंस होती हैं, और ये ऐसा एक एप्लीकेशन हो सकता है जिसके लिए कोई और सॉल्यूशन होता है, तो उसने वो अपना एक सेल गवा दिया होता, और जो बंदा हथौड़ा लेने आया था उसका काम ना हुआ होता, दोनों का काम हो गया, क्योंकि आप जो दुकानदार है उसने एक अलग तरीके से अपनी जो सामने वाले की रिक्वायरमेंट थी उसको समझा, और इस चीज़ को क्रिएटिविटी कहते हैं, करेक्ट। सो अगर हम ये कहें कि क्रिएटिविटी की ज़रूरत क्या है डे टू डे में, आर्टिस्ट वगैरह ठीक है, लेकिन क्रिएटिविटी की ज़रूरत क्या है, तो कुछ साल पहले IBM ने एक स्टडी की थी 2010 में, और उसमें उन्हें ये पता चला कि करीबन 1500 CEOs थे 60 कंट्रीज से, जिन्हें इंटरव्यू किया गया, एंड जितने भी पॉइंट्स थे कि जिसमें टॉप लीडरशिप क्वालिटीज़ क्या क्या हैं, उसमें जितने भी पॉइंट्स थे उसमें नंबर वन पे था क्रिएटिविटी। 60% ऑफ द 1500 पीपल CEOs 60% सेड कि नंबर वन जो लीडरशिप क्वालिटी देखते हैं लीडरशिप अगर किसी में, तो वो होती है क्रिएटिविटी। सेकेंड इंटीग्रिटी, विच इज़ वेरी इंटरेस्टिंग अगेन, एंड थर्ड ग्लोबल थिंकिंग, ठीक है। नाउ ये 2010 था, लेकिन 10 साल में कुछ नहीं बदला है, ठीक है। अडोबी ने फिर अपना एक रिसर्च किया 2012 में इसी के ऊपर, ग्लोबल क्रिएटिविटी गैप के ऊपर, और उन्हें दिखा कि एग्जीक्यूटिव्स, प्रोफेशनल्स, बिजनेस पीपल से बात हुई कि टू थर्ड जो रिसर्च का जो ग्रुप था, उन्होंने कहा कि क्रिएटिविटी सोसाइटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन 80% लोगों को ये लगा कि वो हो नहीं रहा है, अनलॉक नहीं हो पा रही है क्रिएटिविटी, ठीक है। और करीबन 40% लोगों ने कहा कि वो अपने आप को क्रिएटिव कंसिडर करते हैं, ठीक है, और सिर्फ 25% लोगों ने कहा कि हमारे पोटेंशियल, जो हमारी क्रिएटिविटी की जो टॉप की पोटेंशियल है, हम वहाँ तक पहुँच पाते हैं, ठीक है। एब्सोल्युटली शमा, हम लोग सब डेफिनेटली बदल सकते हैं, और आई एम ग्लैड कि यू नो ये कॉन्वर्सेशन मैं जब अब कर रहा हूँ आज की तारीख में, तो लोग ऐसे बात कर रहे हैं, बिकॉज कई बार ऐसा होता है कि क्रिएटिविटी कम्स अ लॉट ऑफ टाइम फ्रॉम, कार्तिक मैसेज पूरा नहीं आया, क्षमा, यस वी आर डेफिनेटली, वी कैन ऑलवेज चेंज। इनफैक्ट आप लोगों में से काफ़ी लोगों ने यू नो सर केन रॉबिन्सन का वीडियो शायद देखा होगा, टेट टॉक, डू स्कूल किल क्रिएटिविटी, अगर आपने नहीं देखा है तो आपने डेफिनेटली इसके बाद आप यू शुड वॉच इट, इट्स अ टेट टॉक, डू स्कूल्स किल क्रिएटिविटी, एंड एज पर हिम, एज पर सर केन रॉबिन्सन, उनका ये मानना है कि क्रिएटिविटी एजुकेशन में लिटरेसी जितना महत्व रखता है, एंड हमें क्रिएटिविटी को लिटरेसी जितना ABCD रीडिंग राइटिंग अरिथमेटिक जितना इम्पॉर्टेंट है, उतना ही इम्पॉर्टेंस क्रिएटिविटी को देना चाहिए, और बहुत ही यू नो इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, और बहुत ही बढ़िया वीडियो है, इसके बाद प्लीज़ देखिएगा, ठीक है। नाउ आप अब ये कहेंगे कि ठीक है ये सब अच्छा सुनाई देता है, यू नो लगता बहुत सही है, लेकिन एक्चुअल में आज की तारीख में हम जिस स्टेट में हैं वहाँ क्रिएटिविटी से क्या फ़ायदा होगा, ठीक है, हमारा बिजनेस है या हमारा प्रोफेशन है, हमारा जॉब है, काम नहीं है, आगे का कुछ समझ नहीं आ रहा है, उसमें अब क्रिएटिविटी लेके क्या करें, क्रिएटिव बन के क्या करें, ठीक है। तो एक एग्जांपल लेते हैं, अगर हम क्रिएटिविटी कम्स फ्रॉम अनएक्सपेक्टेड सोर्सेज, एब्सोल्युटली करते यू नो एकदम स्पॉट ऑन, ट्रैवल इंडस्ट्री की बात करते हैं, लिटरली ट्रैवल इंडस्ट्री अगले कुछ महीने तक कहीं नहीं जाने वाला है, करेक्ट, जो सिचुएशन है उसके हिसाब से। तो जो ग्रीक मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म है, मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ग्रीस की, उन्होंने क्या किया, तो उन्होंने एक वेबसाइट प्लेटफॉर्म शुरू किया कॉल्ड greecefromhome.com, GREECE, ग्रीस
फ्रॉम होम FROMHOME.com, ठीक है। वहाँ आप अगर जाते हैं तो आप वर्चुअल टूर ले सकते हैं ग्रीस का। उसके अलावा ग्रीक जो आर्टिस्ट क्रिएटर्स वगैरह हैं उनसे आप सेशंस ले सकते हैं, वर्कशॉप्स ले सकते हैं। सो एट वन गो उन्होंने ग्रीस को पॉपुलराइज कर रहे हैं ये टाइम में भी, ताकि वो टॉप ऑफ माइंड रहे। और दूसरा, वहाँ के जो आर्टिस्ट हैं, वहाँ के क्रिएटर्स हैं, वहाँ के जो क्राफ्ट पीपल हैं, वहाँ के जो एंटरप्रेन्योर्स हैं, उन्हें एक मौका है अपनी कला अपनी आर्ट क्राफ्ट अपनी आइडियाज़ को दुनिया भर तक ले जाने के लिए, राइट। तो ये एक प्लेटफॉर्म बनाया जो मेरे हिसाब से बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ठीक है। अब शायद आप ये कहेंगे कि ठीक है, वो तो उन्होंने गवर्नमेंट है उन्होंने कर दिया, हमारे पास ऐसे रिसोर्सेज नहीं है, ठीक है। सो मेरी एक मिंटी है सोनिया, उसने अपने क्लाइंट है, होम फर्निशिंग के क्लाइंट है, उन्हें एक सजेशन दिया। वो काफ़ी मतलब बड़े स्केल पे है और अभी उनके एम्प्लॉयज़ हैं, काफ़ी सारा रिसोर्सेज हैं और अभी बिल्कुल कोई भी ऑर्डर नहीं है, कुछ काम नहीं है, जो आया था कैंसिल हो गया है। तो उन्होंने उनको सजेस्ट किया कि पोस्ट लॉकडाउन एक क्लीनिंग सर्विस की तैयारी शुरू कीजिए, जो इंश्योर करे कि वायरस फ्री एनवायरनमेंट, आपके जो घर है, ऑफिस है, वो वायरस फ्री एनवायरनमेंट हम क्रिएट करके देंगे। ऑलरेडी उनके रिलेशन हैं बहुत सारी कंपनीज के साथ, तो ये ऑफर करें। तो उन्हें बहुत पसंद आया, वो एक्सप्लोर कर रहे हैं कि कैसे वो किसी कंपनी के साथ टाई अप करके ये एक पोस्ट लॉकडाउन एक क्लीनिंग सर्विस ऑफर कर सके। भले वो खुद प्रोडक्ट ना बेच पाएँ, लेकिन उनके जो जहाँ प्रोडक्ट उन्हें बेचे हैं उन्हें शायद वो सर्विस ऑफकोर्स काम आएगी, राइट। तो ये एक ये हो गया। अगर आप ये कहते हैं कि नहीं, बट मैं तो एकदम, हमारा तो एकदम स्मॉल सेटअप है, ठीक है, हमारे पास तो बिल्कुल इतना ये नहीं है कि हम कुछ नया क्रिएट कर सके। तो एक US में एक रेस्टोरेंट वालों ने क्या किया, उन ऑब्वियसली पूरी कम्युनिटी सफ़र कर रही है, US में भी काफ़ी बुरा हाल है, काफ़ी लोग जो अकेले रहते हैं, काफ़ी लोग जो खाना नहीं बना पाते हैं कोई भी रीज़न से, हेल्थ की वजह से एक्सेट्रा। तो इन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा कि हम पूरी कम्युनिटी में कोई भी आके, ठीक है, बहुत ही कॉस्ट प्राइस पे, ठीक है, आप खाना लेके जा सकते हो, ठीक है। तो उन्होंने कुछ एक पूरा मील उन्होंने किया और उन्होंने कहा कि हमारा जो कॉस्ट है वो इतना है, हम सिर्फ इतना ही पैसे लेंगे, प्रॉफिट कुछ नहीं कमाएंगे। फिर उन्होंने क्या किया कि कुछ लोग थे वो भी नहीं अफोर्ड कर पा रहे थे, तो उन्होंने अपने नेटवर्क में लोगों से कहा कि अगर आप कुछ पैसे डोनेट कर सकते हैं तो हम उस पैसों से जो लोग अफोर्ड नहीं कर पाएंगे उन्हें खाना भी देना चाहेंगे। तो उन्होंने और सब्सिडाइज किया। अब इससे फ़ायदा क्या हुआ, ठीक है, कम्युनिटी को में जो लोग खाना नहीं बना पाते थे वो लोग को खाना मिलने लगा, और जो रेस्टोरेंट है वो उसके कम से कम कॉस्ट कवर होने लगे, उनके जो एम्प्लॉयज़ थे वो उनके पास उनकी सैलरी आती रही। तो इस तरीके से वो लोगों ने, उस रेस्टोरेंट ओनर्स ने इस सिचुएशन में अब कम्युनिटी को गिव बैक भी किया, एट द सेम टाइम एटलीस्ट पैसे भले नहीं बन रहे हैं, प्रॉफिट नहीं हो रहा है, लेकिन एटलीस्ट वो लोग शट डाउन नहीं हो रहे, विच मीन्स कि उनके लिए जो काम कर रहे हैं, जो वेंडर्स हैं, उनके जो एम्प्लॉयज़ हैं, उन्हें भी उनका पैसा मिलते जा रहा है, ठीक है। तो ये एक क्रिएटिव आइडिया हो गया, विच इज़ अ विन विन फॉर एवरीवन, ठीक है। Every creature is having creativity, absolutely. 1% imagination, 99% perspiration, absolutely, completely. ठीक है, सो अब कहाँ कहीं भी हो, जहाँ कहीं भी हो, जो कुछ भी करते हो, ठीक है, अपने काम में, अपने लाइफ में अगर आप क्रिएटिविटी ले आते हैं, एक नए तरीके से कुछ सोल्यूशन होता है जो नया है, बेटर है, ठीक है, उससे आपकी सक्सेस ज़्यादा होगी। तो ये क्रिएटिविटी कोई एक डोमेन में नहीं है, और जैसे आप लोग सब लोग भी कह रहे हैं, इट इज़ कि ये नहीं है कि इसी चीज़ में अगर कोई है तो क्रिएटिव है, अगर कोई सेल्स में है तो भी क्रिएटिविटी हो सकती है, अगर कोई इंजीनियरिंग है में तो भी क्रिएटिव हो सकता है। अगर मैं कुछ पढ़ रहा था कि कैसे एक जन ने वेंटिलेटर को कुछ पार्ट्स अडेप्ट करके एक वेंटिलेटर से 9 इंडिविजुअल्स को मैनेज किया, कुछ लोगों ने 3D प्रिंटिंग से उन्होंने पार्ट्स बनाए हैं जो वेंटिलेटर को, एक वेंटिलेटर को 2 इंडिविजुअल्स। तो देर इज़ नो लिमिट क्रिएटिविटी की, कि आप कौन से भी क्राइसिस हो या कौन सा भी सिचुएशन हो, आप क्रिएटिविटी से काफ़ी कुछ सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब बात ये आती है कि और क्रिएटिविटी कैसे बने, ठीक है। अब कुछ मैं जिस जो चीज़ें इस्तेमाल करता हूँ, जो मैंने कुछ इतने 2-3 साल से जो मैं लोगों के साथ काम कर रहा हूँ उन्हें क्रिएटिविटी से एम्पावर करने में,
विक्रम, तो मैं कुछ उन्हें चीज़ें बताई थी, बताता हूँ, कुछ एक्सरसाइजेस वगैरह वो करते हैं और उससे फ़र्क पड़ता है। तो उसमें से कुछ जो थॉट्स हैं जो मुझे लगता है कि इमीडिएटली अप्लाई कर सकते हैं वो मैं शेयर करता हूँ। ठीक है, सबसे पहला ये है, और ये मुझे खुशी है कि आप लोग में से काफ़ी लोग ये कह रहे हैं, ऑलमोस्ट एवरीवन ये कह रहे मानते हैं कि क्रिएटिव बना जा सकता है और उसके लिए कोई बंदिश नहीं है। तो यू नो, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है ये देख के। लेकिन सबसे पहला वही चीज़ है कि एक इंटेंट होनी चाहिए। ठीक है, कोई एक्सीडेंट से एक्सीडेंटली आप ज़्यादा क्रिएटिव नहीं बन सकते हो। और अगर आप कोई आप ये भी मानते हो कि एक्सीडेंट से होता है, तो काफ़ी लोग ये कहेंगे कि कोई कोइंसिडेंस नहीं होता है। आप अगर इंटेंट रखेंगे तो ही आपके पास अपॉर्चुनिटी आएगी और चीज़ें करने की, क्रिएटिव बनने की, और तभी आप और क्रिएटिव बन पाओगे। तो सबसे पहला स्टेप ये है कि आपने एक्सेप्ट करना चाहिए कि आप क्रिएटिव और बन सकते हो, क्रिएटिव और ज़्यादा बढ़ा सकते हो अपनी क्रिएटिविटी। और टू, वो इंटेंट जो है वो इंटेंट को अप डाउन होते रहेगा लाइक इन एनीथिंग एल्स, लेकिन वो उसको पकड़ के रखना है कि नहीं, आई एवरी डे आई कैन बिकम मोर एंड मोर क्रिएटिव। ठीक है, सो एक एक जैसे यू नो किसी ने कहा कि 99% प्रियदर्शी ने कहा है कि 1% यू नो इमेजिनेशन 99% परस्पिरेशन, जो इंस्पिरेशन परस्पिरेशन वाला है, एब्सोल्युटली। ठीक है, एक अनरीजनेबल माइंड फ्रेम होना चाहिए, एक माइंड फ्लूइड होना चाहिए, मेहनत करनी पड़ेगी। क्रिएटिविटी है उसका मतलब ये नहीं कि मेहनत नहीं है, बहुत सारी मेहनत है। यस प्रीति, चैलेंजिंग टाइम ब्रिंग्स मोर क्रिएटिविटी ऑन द फ्लोर, एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। क्रिएटिव एडल्ट इज द चाइल्ड, क्या इज द चाइल्ड हु सर्वाइव्ड। यस, सही, एकदम सही है। फ्लेक्सिबिलिटी लीड्स टू क्रिएटिविटी, कोई परफेक्ट मोमेंट नहीं होता है हर्षल, यू आर एब्सोल्युटली राइट। ठीक है, सो एक दूसरा पॉइंट, ठीक है, तो पहला ये है कि एक इंटेंट होनी चाहिए। दूसरा पॉइंट है कि क्यूरियस होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, आपका हर चीज़ में इंटरेस्ट बढ़ाना चाहिए। ज़्यादा किताबें पढ़ो हर किस्म की, ठीक है, ज़्यादा सीखो, ज़्यादा एक्सपेरिमेंट करो, ज़्यादा एक्सपीरियंस करो। ऐसी कोई किताब पढ़ो जो आज तक आपने कभी कोई वो सब्जेक्ट के ऊपर टच नहीं किए, डजेंट मैटर कौन सा सब्जेक्ट है। ऐसा किसी का वीडियो देखा जो आज तक आपने कभी देखा ना हो, ठीक है, ऐसे किसी से बात करो जिससे आज तक आपने कभी बात नहीं की है। ठीक है, ये क्यूरियोसिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, एक किताब है लाइफ लॉन्ग किंडरगार्टन बाय मिशेल रेसनिक। ठीक है, इट्स अ बुक अबाउट क्रिएटिविटी, लाइफ लॉन्ग किंडरगार्टन। ठीक है, नाउ उसका जो नाम है लाइफ लॉन्ग किंडरगार्टन, वो मुझे बहुत ही पसंद है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि यू नो कि स्कूल, हम कह रहे हैं किंडरगार्टन, जहाँ पे बेसिकली कोई कोई थॉट प्रोसेस फिक्स्ड ही नहीं है। ठीक है, हर चीज़ नहीं है, हर चीज़ यू नो अलग है, हर चीज़ यू नो एक्सप्लोर करनी है, क्वेश्चंस की कोई लिमिट नहीं है, यू नो एक्सेप्टेंस की कोई लिमिट नहीं है, टॉलरेंस की कोई लिमिट नहीं, हर चीज़ ओपन है। ठीक है, सो वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक लाइफ लॉन्ग किंडरगार्टन की एक माइंड फ्लूइड होनी चाहिए। ठीक है, एक ये वर्ड भी मुझे बहुत मैं बहुत पसंद करता हूँ, माइंडसेट वर्सेस माइंड फ्लूइड। राइट, हम लोग नॉर्मली कहते हैं कि आपका माइंडसेट क्या है, माइंडसेट माइंड फ्लूइड। राइट, हम ये सोचेंगे क्या फ़र्क पड़ता है, लेकिन वर्ड्स मैटर। ठीक है, वर्ड्स में ना जादू होता है। ठीक है, हम कहते हैं ना स्पेलिंग, स्पेल्स, तो वर्ड्स में मैजिक होता है। हम जो वर्ड यूज़ करते हैं, बार बार यूज़ करते हैं, जो फ्रेजेस यूज़ करते हैं, बार बार यूज़ करते हैं, वो सच होने लगता है। ठीक है, सो माइंड फ्लूइड मतलब माइंड फ्लूइड है, यू नो वो एक जगह रुकेगा नहीं, जहाँ उसे राह दिखेगी वहाँ जाता रहेगा, तो माइंड फ्लूइड। ठीक है, ये वाला भी एक जो कॉन्सेप्ट है वो मुझे बहुत पसंद है। और जैसे यू नो हर्षल ने कहा कि यू नो ये पिकासो ने भी कहा हुआ है कि ऑल चिल्ड्रन आर आर्टिस्ट, द प्रॉब्लम इज हाउ टू रिमेन एन आर्टिस्ट वंस यू ग्रो अप। नाउ आर्टिस्ट पिकासो आर्टिस्ट था, उसके लिए उसने आर्टिस्ट कहा है, बट ये हर इंसान की बात है कि जो भी यू नो हम बॉर्न क्रिएटिव होते हैं, ये है कि बड़े होके हम कैसे उस क्रिएटिविटी को मेंटेन करके रखें, वो बहुत बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, गुड इवनिंग अनामिका, एब्सोल्युटली रिया, क्रिएटिव थिंकिंग इंस्पायर्स आइडियाज, वी स्टार्ट थिंकिंग क्रिएटिवली व्हेन वी आर विलिंग टू डू समथिंग बेटर। यस एब्सोल्युटली, ओके, सो अभी तीसरा पॉइंट। ठीक है, क्यूरियोसिटी हो गया, तीसरा पॉइंट, हम वी शुड बी विलिंग टू फेल। राइट, वी शुड बी विलिंग टू गेट बैक अप मोर। ठीक है, जैसे यू नो इसमें यू नो डार्क नाइट में वो यू नो वो कहता है कि व्हाई डू वी फॉल, सो दैट वी कैन लर्न टू गेट अप अगेन, सो दैट वी कैन लर्न टू गेट अप अगेन। एंड यू नो विदाउट यू नो वो एक ये चाह कि मैं गिरूंगा नो प्रॉब्लम, लेकिन फिर से उठना है, गिरूंगा नो प्रॉब्लम, फिर से उठना है। ठीक है,
गिरने की तैयारी होनी चाहिए, गिरने के बाद बार बार उठने की तैयारी, जितनी बार गिरोगे उससे एक बार ज़्यादा उठना है, ठीक है। सो अगर राइट और रॉन्ग में हम गिर जाएंगे, ठीक है, जो हम बचपन से सीखते आ रहे हैं, ये सही जवाब, इसका सही जवाब क्या है, सही जवाब, राइट। क्रिएटिविटी में कोई सही जवाब की बात नहीं होती, क्रिएटिविटी पॉसिबिलिटीज़ होती है, पॉसिबिलिटीज़ में से सॉल्यूशंस आ सकते हैं और उस सॉल्यूशन में से एक सॉल्यूशन उस मोमेंट पे सबसे बेस्ट हो सकता है, बट क्रिएटिविटी में राइट रॉन्ग नहीं होता है, क्रिएटिविटी में पॉसिबिलिटीज़ होती हैं, ठीक है। जैसे थॉमस एडिसन, जो मेरे हिसाब से ही वॉज वन ऑफ द मोस्ट क्रिएटिव पीपल एवर, तो उसके एक फ्रेंड ने उसे कहा कि यार शर्म की बात है ना कि इतना तुमने काम किया है लेकिन काफ़ी जगह टाइम पे आप तुम्हें रिजल्ट्स ही नहीं मिले हैं, तो तुम्हें बुरा नहीं लगता है? तो उसने कहा रिजल्ट्स, मुझे तो रिजल्ट्स ही रिजल्ट्स मिले हैं, मैं इतने हजारों चीज़ें जानता हूँ जो वर्क नहीं करती है, ठीक है। तो ये जो ये है, अब और अब कोई भी अगर देखोगे जो क्रिएटिव है, जो सक्सेसफुल है, वो इसलिए सक्सेसफुल है क्योंकि वो क्रिएटिव इसलिए है, सक्सेसफुल इसलिए क्योंकि उसने फेलियर्स ज़्यादा लिए हैं, ज़्यादा फेल होने के बाद ज़्यादा चीज़ें सीखी हैं कि कैसे नहीं करनी चाहिए और उस वजह से क्या करना चाहिए वो सीखा है। तो क्रिएटिविटी इज डायरेक्टली इक्वल टू फेलियर, जितना ज़्यादा फेलियर होगा उतना सीखने को ज़्यादा मिलेगा, उतना क्रिएटिविटी इंक्रीज होगी, ठीक है। एक और किताब है क्रिएटिव कॉन्फिडेंस करके, केली ब्रदर्स करके हैं, वो कहते हैं उस किताब में कि टिबेटियन लैंग्वेज जो है उसमें क्रिएटिविटी का कोई ट्रांसलेशन नहीं है, कोई इक्विवेलेंट वर्ड नहीं है, ठीक है। उसका क्लोजेस्ट वर्ड अगर हो सकता है तो वो है नेचुरल। सो और एक थॉट ये है कि अगर आपको क्रिएटिव बनना है तो आपको आपके नेचर के साथ, मतलब नेचर मतलब नॉट जस्ट योर पर्सनैलिटी बट ऑल्सो नेचर, एक्चुअल नेचर के साथ कनेक्ट होना ज़रूरी है, बिकॉज नेचर में सब कुछ क्रिएटिव है, सब कुछ फ्लो होता है, कुछ भी स्थिर नहीं है, कुछ भी सेट होके हो जाएगा तो वो मर जाएगा, कॉन्स्टेंट फ्लोइंग है, ठीक है। क्रिएटिविटी भी ऐसी है, कॉन्स्टेंटली फ्लोइंग है, तो जितना आप नेचर के साथ रहोगे उतनी आपकी क्रिएटिविटी बढ़ेगी, ठीक है। चाइल्ड डेवलपमेंट क्रिएटिविटी प्लेज एब्सोल्युटली इंपॉर्टेंट, एकदम सही बात है, ठीक है। कई बार अगर आप ये देख आपने कभी सर्च किया है कि नहीं, पता नहीं, मैंने सर्च किया हुआ है कि व्हाट विल सेव द वर्ल्ड और हु विल सेव द वर्ल्ड, और आता है कोई कहता है आइडियाज, कोई कहता है ह्यूमैनिटी, कोई कहता है टेक्नोलॉजी, ऑफकोर्स ये सब चीज़ें आइडियाज़ नई टेक्नोलॉजी, ह्यूमैनिटी, कंपैशन, ये सब चीज़ें विल सेव द वर्ल्ड, राइट। बट वो आएगा कहाँ से? टेक्नोलॉजी हम कहते हैं कि टेक्नोलॉजी विल सेव द वर्ल्ड, लेकिन नई टेक्नोलॉजी कहाँ से आएगी? नई टेक्नोलॉजी आइडियाज से आएगी, नई आइडियाज कहाँ से आती है? तो क्रिएटिविटी से आती है। इनोवेशन कहाँ से आता है? क्रिएटिविटी से आता है। एब्सोल्युटली स्वाति, एब्सोल्युटली फियर ऑफ फेलियर की वजह से हम अपने आप को होल्ड बैक करते हैं और वो लैक ऑफ क्रिएटिविटी का बहुत ही बड़ा पार्ट है, एब्सोल्युटली, वेरी वेरी गुड ऑब्जर्वेशन, ठीक है। सो बेसिकली क्रिएटिव बनने के लिए आज जितने आप क्रिएटिव हैं कल उससे ज़्यादा क्रिएटिव बन सकते हैं, परसों उससे ज़्यादा क्रिएटिव बन सकते हैं, ठीक है। वाओ प्रतिभा, वेरी नाइस, देर इज नो रिवर्स ट्रैक और डिलीट, बट क्रिएटिविटी इज पावर दैट लिफ्ट्स यू फ्रॉम वर्स्ट सिचुएशंस, फैंटास्टिक, वेरी गुड, वेल सेड। सो हम आज क्या देख रहे हैं जो और कोई नहीं देख रहा है? आज हम क्या सोच रहे हैं जो और कोई नहीं सोच रहा है? आज हम क्या पढ़ रहे हैं जो कोई और नहीं पढ़ रहा है? आज हम क्या किस क्या बातें कर रहे हैं जो और कोई नहीं कर रहा है, ठीक है। आज हम क्या कर रहे हैं जो दूसरा कोई नहीं कर रहा है? आज हम क्या कर रहे हैं जो कल हमने नहीं किया था? आज हम क्या सोच रहे हैं जो परसों हमने नहीं सोचा था? और कल हम क्या करेंगे, सोचेंगे, पढ़ेंगे जो आज हम नहीं कर रहे हैं? अगर हम आप सिर्फ इस फोकस इस पे रहेंगे, क्यूरियोसिटी बनाए रखें, नई नई चीज़ें करते रहें, एक्सपेरिमेंट करते रहें, यस एब्सोल्युटली शमा, कॉन्स्टेंटली एक्सपेरिमेंट, लाइफ को एक कुछ नया नया करना है, कुछ नई चीज़ें करनी है, नई नई बातें देखनी है, और ये अभी जो मौका है, जो टाइम है वो, और काफ़ी आप लोग कर ही रहे हैं, काफ़ी चीज़ें सीख रहे हैं, ऐसे जैसे ये प्लेटफॉर्म्स, ऐसे अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पे आके नई नई चीज़ें सीख रहे हैं, लेकिन इम्पॉर्टेंट ये है कि खाली उसको सीख के और उसको किताबों को नोट्स को ज़्यादा क्रिएटिव नहीं बनाना है, ठीक है। क्रिएटिविटी यहाँ है, तो आपको ये करना है कि एक चीज़ सीखी, एक चीज़ आज मैंने चार पांच पॉइंट्स बताए, उसमें से शायद चार चीज़ें आपको लगी कि नहीं ठीक है ये तो मैं कर रहा हूँ, कर रही हूँ, लेकिन एक पॉइंट, एक चीज़ मैंने जो कही है जो आपको लगे कि हाँ ये नहीं ट्राई की है या कर किया था लेकिन नहीं वर्क हुआ,
उसको दोबारा कीजिए। अगर वो एक चीज़ आप यहाँ से लेके गए पिछले आधे घंटे में, मैंने जो भी शेयर किया है उसमें से एक चीज़ आपने अगर अप्लाई कर ली और उस एप्लीकेशन को आप अगर करते गए करते गए करते गए करते गए, ठीक है, उसको बेटर करते गए, एक्सपेरिमेंट करते गए, उसको और बेटर करते गए, उसको अप्लाई करते गए, उसको ऑब्जर्व करते गए, अगर आपने ये 6 महीने तक कर लिया, ठीक है, 6 महीने में आप इतने क्रिएटिव हो जाएंगे कि आपको यू नो समझ ही नहीं आएगा कि आप आज क्या हैं और उस दिन क्या थे, ठीक है। ये 6 महीने भी बहुत ज़्यादा हो गए, 3 महीने, ठीक है, ट्राई करके देखिए, ठीक है। क्रिएटिविटी वो रूप है जो हर पल नया, एब्सोल्युटली। फियर ऑफ मिसिंग आउट, एकदम सही है, लेकिन ये जो फियर ऑफ मिसिंग आउट की हम बात एक दो लोगों ने कहा है कि फियर ऑफ मिसिंग आउट, लेकिन मेरा कहने का मतलब ये है कि आप किससे कंपीट कर रहे हैं, ठीक है, अपने आप से। अगर फियर ऑफ मिसिंग आउट, ठीक है, कि अगर आप ये सोचते हैं कि कुछ रह गया तो मुझे नहीं पता है तो मैं और स्टडी करते रहूं, कोई और कुछ पता ना लगा ले जो मुझे नहीं पता है, ठीक है। बात यह है कि नॉलेज जो ये है, इन्फॉर्मेशन जो है, ठीक है, वो फ्रीली अवेलेबल है, ठीक है, बहुत इन्फॉर्मेशन है। आप ऑनलाइन जाएंगे और बोलेंगे क्रिएटिविटी या कोई भी सब्जेक्ट, उसके ऊपर आप ढूंढना शुरू करेंगे, आपको इतने वीडियोस मिलेंगे, इतने आइडियाज़ मिलेंगे, इतने ब्लॉग्स मिलेंगे कि उसकी कोई अंत नहीं है, ठीक है। आप पूरी ज़िंदगी वो पढ़ते रह सकते हैं और ये आपको मिलते जाएगा और उसमें कोई गलत नहीं है, लेकिन मेन चीज़ ये है कि उसको आपने अप्लाई करना है, ठीक है। आपको एक आइडिया मिला, आपने एक छोटी सी आइडिया को अप्लाई किया, दैट इज़ फार मोर पावरफुल देन गोइंग थ्रू से 100 वीडियोस अबाउट समथिंग एंड नॉट अप्लाइंग इट, ठीक है। एप्लीकेशन, ठीक है, क्रिएटिविटी इज नॉट जस्ट आइडियाज, ठीक है, आइडिएशन जो है वो क्रिएटिविटी का एक हिस्सा है, ठीक है। सो क्रिएटिविटी है, उसमें आइडिएशन है, लेकिन क्रिएटिविटी के अंदर इनोवेशन भी है, और इनोवेशन का मतलब है कि उसको इम्प्लीमेंट करना। आइडिएशन आइडिया निकालना, लेकिन इम्प्लीमेंट करना इज इनोवेशन। इनोवेशन मतलब कुछ नया ये करना, तो वो इनोवेशन होना चाहिए। उसके अलावा क्रिएटिविटी में एक सिर्फ थॉट प्रोसेस से लेकर जाकर उसको इम्प्लीमेंट करना, उसको एक्सिक्यूट करना, उसको समझना, उसको क्या सही चल रहा है क्या गलत चल रहा है, फिर उसको रिवर्क करना, ये सब पॉइंट्स होते हैं। सो क्रिएटिविटी इज नॉट जस्ट अबाउट लर्निंग। हाँ, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन क्रिएटिविटी एंड इनोवेशन, ठीक है। सो जैसे मैंने कहा कि हर्षल, क्रिएटिविटी जो है उसको मान लीजिए इन अ सेंस कि एक अम्ब्रेला है, ठीक है। तो क्रिएटिविटी के अंदर, और ये हर एक अलग अलग डेफिनेशंस वगैरह होते हैं, लेकिन जो क्रिएटिविटी है, ठीक है, उसके नीचे आता है आइडिएशन, आइडियाज क्रिएट करना। उसके नीचे क्रिएटिविटी के नीचे आता है इनोवेशन, ठीक है। इनोवेशन मतलब कि एक आइडिया मिला, उसको आपने इम्प्लीमेंट किया, ठीक है, कि अच्छा ये जैसे एडिसन की बात कर रहा था, तो उन्होंने एक फिलामेंट को ट्राई किया, उन्होंने कहा, एक आइडिया आया, क्या मैं अगर ये फिलामेंट यूज़ करूँगा तो उससे कुछ हो सकेगा, ठीक है, उसको वर्किंग किया, फिर उसको उन्होंने इम्प्लीमेंट किया, नहीं वर्क हुआ, फिर से किया, नहीं वर्क हुआ। ऐसे जब उन्होंने करीबन 3000 बार उन्होंने अलग अलग चीज़ें ट्राई की, अलग अलग थियरीज ट्राई की, उसमें से शायद 2 थियरीज वर्क हुई, ठीक है, और वो वर्क हुई उस वजह से एक इनोवेशन हुआ, ठीक है। सो आइडिएशन लीड्स टू इनोवेशन। सो बेसिकली क्रिएटिविटी है वो आइडिएशन में लगती है, नए आइडियाज़ निकालने के लिए क्रिएटिविटी लगती है, कि जब आप कुछ इंप्लीमेंट करने जा रहे हैं, इनोवेशन कुछ इनोवेट करने की कोशिश कर रहे हैं, नहीं हो पा रहा है तो क्या मिसिंग है, वो हो रहा है तो क्या वर्क हुआ, हाउ ऐसे कैसे इंश्योर कर सकते हैं कि वो वापस हो, वहाँ क्रिएटिविटी लगती है। तीसरा क्रिएटिविटी का पार्ट मेरे हिसाब से है वो है इंस्पिरेशन। इंस्पिरेशन मतलब जैसे कि सॉरी इंस्पिरेशन नहीं, इमेजिनेशन, ठीक है। तो मेरा मानना यह है कि जो इमेजिनेशन है वो उसमें जैसे आर्ट है, ठीक है, फिल्म्स हैं, सिनेमा है, लिटरेचर है, बुक्स है, राइटिंग है, ठीक है, वो आता है। सो क्रिएटिविटी एक बहुत बड़ा एक जैसे अम्ब्रेला हो गया, उसके नीचे अलग अलग चीज़ें आप हो सकती हैं, ठीक है। आई होप ये क्रिएटिविटी और इनोवेशन के बारे में आपको थोड़ा सा क्लैरिटी आ गई। ओके, यस, इनोवेशन इज़ वेरी इम्पोर्टेंट।
curiosity to know something will lead us to creative world. Absolutely. That is my intent also, Gayatri, to say that कि अगर हमें एक बेटर वर्ल्ड चाहिए, एक एक ऐसा ऐसा वर्ल्ड चाहिए जहाँ पे यू नो देर इज़ मोर कंपैशन, देर इज़ मोर यू नो सक्सेस, देर इज़ मोर हैप्पीनेस, तो देन वी नीड टू फिगर आउट अ डिफरेंट वे ऑफ डूइंग दिस. ठीक है, एक सस्टेनेबल वे वेयर वी आर वन विद द यू नो बेटर ट्यून्ड विद नेचर, विद बेटर ट्यून्ड विद ईच अदर, एंड उसके लिए हमें क्रिएटिव सोल्यूशंस ढूंढने पड़ेंगे. और उस यू नो एंड दैट स्टार्ट्स फ्रॉम क्यूरियोसिटी, आस्किंग द राइट क्वेश्चंस. व्हाट कैन क्वेश्चंस कैन वी आस्क दैट विल लीड अस टू दैट. सो एब्सोल्युटली यू आर राइट, क्यूरियोसिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट. चलो एनीथिंग, कुछ मैंने मिस कर क्वेश्चन को. और यू नो एक दो जन ने यस माइंड इज लाइक एन अम्ब्रेला, इट वर्क्स ओनली व्हेन ओपन्ड. एब्सोल्युटली अपीयर दिस. एम्फेथाइज फेज ऑफ डिजाइन थिंकिंग इज क्रिएटिविटी. नॉट जस्ट द एम्फेथाइजिंग फेज ऑफ डिजाइन थिंकिंग सचिन, क्रिएटिविटी यू नो इन डिजाइन थिंकिंग में क्रिएटिविटी विल बी अक्रॉस. एम्फेथाइजिंग जब आप करते हो तब आप समझने की कोशिश करते हो कि प्रॉब्लम क्या है. ठीक है, वो प्रॉब्लम को खुद महसूस करने की कोशिश करते हो कि ओके ये प्रॉब्लम है. सो एक एग्जांपल दे रहा हूँ, जीई के एक इंजीनियर का, उन्होंने एक ये अपना अल्ट्रा जो स्कैनिंग मशीन होता है, सीटी स्कैन वगैरह का मशीन होता है, उन्होंने वो मशीन बनाया था, स्टेट ऑफ द आर्ट. ठीक है, और उसमें ना बच्चों के लिए काफ़ी ऐसी एक हॉस्पिटल में था जहाँ बच्चे थे, तो वो जो बंदा था ही यूज्ड टू बी वेरी प्राउड ऑफ हिज वर्क, राइट, कि यू नो आई एम कटिंग एज है, दुनिया में किसी के पास इस किस्म की टेक्नोलॉजी नहीं है ये स्कैनिंग की वगैरह, इंस्टेंट फटाफट रिजल्ट्स ये वो. अब वो एक बार एक हॉस्पिटल में गया था, बच्चों की जो हॉस्पिटल थी वहाँ गया था, और वहाँ उसने देखा कि एक बच्ची थी, वो अपने पेरेंट्स के साथ जा रहे हैं एंड ऑब्वियसली स्कैन के लिए जा रहे थे, और वो रो रही थी और वो कह रही थी कि नहीं मुझे आज नहीं करना है ये वो. तो ये बंदा थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया कि ये क्या चल रहा है, क्या हुआ, राइट. अब ये पॉइंट पे एम्पैथी उसको रियलाइज नहीं हुआ, लेकिन एम्पैथी शुरू हो गई क्योंकि वो कंसर्न हुआ कि यार ये बच्ची रो क्यों रही है, इज इट समथिंग टू डू विथ व्हाट हैपेंड, क्या. सो वो खाली फॉलो करने लगा और उसने देखा कि वो बच्ची जो है वो अंदर गई, और जैसे जैसे वो नजदीक जा रही थी शी वॉज गेटिंग मोर एंड मोर स्केयर्ड, राइट. तो सडनली दिस पर्सन रियलाइज कि ये जो मेरी जो मशीन है वो एक छोटी सी बच्ची के लिए एक मॉन्स्टर जैसी है. ठीक है, और वो जैसे जैसे उस मशीन के करीब जाते जा रही है, यू नो शी वॉज गेटिंग मोर एंड मोर स्केयर्ड कि यू नो एंड टेक्नीशियन सेइंग कि अरे डोंट वरी कुछ नहीं होगा, बट ऑब्वियसली छोटी बच्ची है उसको नहीं समझ आएगा. ठीक है, तो अब ये जो बंदा था उसकी जो प्राइड थी, जो वो अपने आप का सोच रहा था कि मैंने क्या किया है, सडनली ही स्टार्टेड फीलिंग वेरी स्मॉल कि यार मैंने आई मेड दिस मशीन सो दैट यू नो चिल्ड्रन लाइक दिस कुड बी ट्रीटेड फास्टर एंड आई हैव क्रिएटेड समथिंग दैट चिल्ड्रन फियर. ठीक है, सो ही वेंट बैक टू द ड्रॉइंग बोर्ड और उसने क्या किया कि हाउ डू आई, सो ये एम्पैथी है. ठीक है, हाउ डू आई मेक अ मशीन दैट इज फ्रेंडली टू चिल्ड्रन. ठीक है, और उससे ठीक है जो इमेजिनियरिंग उन्होंने शुरू की, उस इमेजिनियरिंग से उन्होंने ऐसे स्कैन को मशीन बनाई जिसमें अलग अलग थीम्स थे. तो एक पायरेट थीम बनाया, तो जो स्कैन का जो ये होता है ना जो सर्कल, वो यू नो वो शिप का ये हो गया, जो शिप चलाने के लिए जो व्हील होता है वो हो गया. उन्होंने डिज्नी या किसी के साथ टाई अप करके उन्होंने एक डिज्नी वर्जन बनाया, उन्होंने अलग अलग वर्जन्स मशीन के बनाए. तो जब जैसे ही बच्चा एंटर करता था वो एक्साइटेड हो जाता था कि अरे ये तो पायरेट की शिप है, मैं पायरेट की शिप में जाने वाला हूँ, मैं पायरेट हूँ. ठीक है, और उससे यू नो दे वुड बी इंजॉइंग इट एंड देन दे वुड बी, ये कहा जाता था कि एक उसमें उन्होंने कहा ऐसे ना एक अंदर मशीन के अंदर उन्होंने एक स्क्रीन लगा दी थी और उसमें फिशेज वगैरह थे, और कहते उनको कहा गया था अगर एक मिनट तक एकदम साइलेंट हिलोगे नहीं तो फिशेज मूव होना शुरू हो जाएगी. तो बच्चे रुके रहते थे एक मिनट तक, तब तक में स्कैन्स हो जाते थे और उसके बाद फिशेज मूव होना शुरू हो जाती थी. ठीक है, तो ये डिजाइन थिंकिंग में ये एम्पैथी का एक पार्ट उस ये था, लेकिन उसके अलावा भी चीजें जो थी सब में क्रिएटिविटी था. ठीक है, तो क्रिएटिविटी इज अक्रॉस डिजाइन थिंकिंग.
Harshal, yes, brainstorming, brainstorming or idea storming, whatever you might call it, is one way in which you can generate creative ideas, creative, you can generate possibilities, with a group. So yes, you can say that, it's a tool, it's a technique. There are many ways in which you can do brainstorming. आप इंडिविजुअल में करके फिर साथ में हो सकते हो, ग्रुप्स में हो सकते हो, बट यस इट इज एट स्कूल लेवल इनकलनेट प्रॉब्लम सॉल्विंग एंड सेजल सुपर आइडिया कौन सा वॉट आई एट स्कूल लेवल इफ यू इनकलकेट प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स एंड क्रिटिकल थिंकिंग विल लीड टू नरिश क्रिएटिविटी यस एब्सोल्युटली एंड वो हो रहा है ऐसा नहीं है कि सब स्कूल्स में नहीं हो रहा है लेकिन बहुत सारी स्कूल्स में एंड स्पेशली जो राइसोनी ग्रुप है एंड ऐसे जो ग्रुप्स हैं दे आर यू नो द रीजन दे आर कीपिंग ऑल दीज काइंड ऑफ इंटरेक्शन सेशंस एक्सेट्रा बिकॉज दीज यू नो दीज सब्जेक्ट्स आर क्रिटिकल टुडे क्रिएटिविटी इज एक्सपेरिमेंटिंग ग्रोइंग टेकिंग रिस्क ब्रेकिंग रूल्स मेकिंग मिस्टेक्स हैविंग फन एब्सोल्युटली so I don't know kiska quote hai but there is creativity is intelligence having that's having fun intelligence that's having fun is creativity it's a brilliant quote I don't know who said it but I love that quote okay how do you build a culture of creativity Seema okay fantastic question बेसिकली क्रिएटिविटी जो है ना वो इट इज़ लाइक इट इज़ लाइक जैसे यहाँ अगर आपको बॉडी बिल्डिंग करनी है मसल्स बनाने तो मैं आपको एक एग्जांपल थोड़ा प्रॉपरली देना चाहूँगा लेकिन इफ़ यू वांट टू बिल्ड योर मसल्स व्हाट यू विल डू इज़ यू विल स्टार्ट टू वर्कआउट इनिशियली यू विल नॉट सी रिजल्ट्स लेकिन धीरे धीरे आपको रिजल्ट्स दिखने शुरू हो जाएंगे राइट जैसे जैसे आपको रिजल्ट्स दिखेंगे योर हेल्थ विल गेट बेटर योर मूड विल गेट बेटर योर वे यू डू थिंग्स विल गेट बेटर पीपल अराउंड यू विल सी इट एंड मेनी ऑफ देम विल गेट इंस्पायर्ड दे विल से यार यू नो दिस इज वर्किंग रियली वेल मैं भी करना चाहूँगा राइट सो सीमा दे मे सी यू गेटिंग हेल्दियर दे मे सी यू विद मोर एनर्जी एंड दे मे से वॉट हैव यू डन टेल अस ऑल्सो राइट Similarly, you build a culture of creativity by first building creativity within yourself, right? You implement it within yourself. You start to become more creative in everything that you do. Rather than saying, telling others, let's become creative, you apply creativity to your own self. And as you start becoming more creative, एक एग्जाम्पल देता हूँ एक बंदा था वो बोल उसको लगा कि नहीं यार क्रिएटिविटी इज नॉट मेंट फॉर पीपल लाइक मी आई कम फ्रॉम अ फाइनेंस बैकग्राउंड आई डोंट नीड टू बी क्रिएटिव क्रिएटिविटी इज डेंजरस आई एम लॉजिकल आई एम एनालिटिकल फैंटास्टिक ओके एंड ही हैड वन और टू कलीग्स हु अटेंडेड नॉट विथ मी बट ही अटेंडेड सम क्रिएटिव क्रिएटिविटी वर्कशॉप एंड दे स्टार्टेड अप्लाइंग सम थॉट्स एंड दे वर ऑल्सो इन फाइनेंस दे स्टार्टेड अप्लाइंग इट एंड टू थ्री वीक्स लेटर दे कुड सी दैट the ideas that they were coming this guy could see that the ideas they were coming up with for their everyday problems were new were fresh they were able to take one thing a they were able to take a b and they were able to create something completely new which was not in the table alphabet spectrum a or b ko add karke kuch alag ban gaya and he was like ye kahan se aaya and he said oh we learned that the other day wo ek exercise humne try ki thi creativity ke upar wo humne apply ki ठीक है एंड देन दिस गाय रियलाइज कि यू नो आई कैन अप्लाई दिस इट्स अबाउट पॉसिबिलिटीज राइट एंड हैविंग मोर पॉसिबिलिटीज इज ऑलवेज अ गुड थिंग स्टोरी टेलिंग एब्सोल्युटली इज वी आर ऑल स्टोरीज राइट वी आर ऑल बिल्ट आउट ऑफ स्टोरीज राइट फ्रॉम आर चाइल्डहुड एवरीथिंग इज अबाउट स्टोरी टेलिंग सो स्टोरी टेलिंग डेफिनेटली एनहांसेज क्रिएटिविटी इट गिव्स अस द अबिलिटी टू कि कोई अलग तरीके से वही चीज को अलग तरीके से ग्रास्प करने के लिए स्टोरी टेलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है the use of imagination or original ideas to create something inventive yes firms are absolutely and koi nayi baat nahi hai ab main jo bata raha hu kirani some of the biggest names today are successful in fact maine jo report ki baat ki thi IBM mein americans abhi ki baat nahi hai this is a couple of years back but americans consider themselves to be the one of the most creative people on this planet and if you see most of the most innovative creative companies in the world come from there
Japan is considered to be very, very creative by the rest of the world, and some of the most amazing technology and ideas are coming from there. So it is a upward moving spiral, right? You start becoming creative, and then you become more creative, and then others start adding up, and then the spiral keeps going up. And as a community, as a company, as a country, as a group, you know, you can keep adding to that creativity, and you can keep becoming more and more and more creative. There's no limit, but you have to start. Aaj shuru kar sakte hain. Can you help? Shama, that's a good point. Students, Google everything. So the point is that there is nothing wrong with googling everything. There is no आज की तारीख में Google और ऐसी सब चीजों की वजह से आपको चीजें याद रखने की जरूरत नहीं है. ठीक है, memory, मैं ये नहीं कह रहा हूँ मेमोरी अच्छी नहीं होनी चाहिए, दैट्स नॉट माय पॉइंट. लेकिन चीज़ें स्टोर करके रख, इसको ना स्टोर करके रखने के लिए नहीं यूज़ करने की ज़रूरत है ना. सो लेट देम गूगल, बट एक्सरसाइज ऐसी होनी चाहिए कि वो आपको इमिजिएटली उसका आंसर मिलेगा नहीं. ठीक है, सो मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि अगर आप ये कहेंगे उनको कि 1+1 तो वो 2 कर लेंगे, लेकिन अगर आप उनको ये कहेंगे कि 13 का हाफ 6.5 छोड़ के और क्या है. ठीक है, हाफ ऑफ 13, नॉट 6.5. 6.5 तो है ही, दैट्स अ लॉजिकल आंसर. व्हाट एल्स इज हाफ ऑफ 13, या व्हाट एल्स इज हाफ ऑफ से वन ऑफ अ मिलियन. ठीक है, 500,000 छोड़ के व्हाट एल्स इज अ हाफ, तो वो क्या करेंगे, वो ऑनलाइन जाके कितने आंसर्स ढूंढेंगे. ठीक है, मैं आपको एग्जांपल 13 का मैंने बात किया ना, तो 13 है 1/3, हाफ इज 6.5, दैट इज द लॉजिकल न्यूमेरिकल आंसर. बट 13 का हाफ इज THIRTEEN. ठीक है, THIR, ठीक है, THIR, दैट इज हाफ ऑफ 13. सिमिलरली TEEN, हाफ ऑफ 13, अगर आप रोमन में लिखते हैं X111 और उसको आप कट कर देते हैं तो क्या मिलेगा, V111 या VIII, तो दैट इज हाफ ऑफ 13. ठीक है, आप 13 को अगर 13 ये कर देते हैं 1/3 लिख देते हैं. ठीक है, और उसको अगर आप कट कर देते हैं ऐसे, तो 1 का आधा, 3 का ऊपर का आधा, 1/3 को आप वर्टिकली कट करते हैं तो 1/3. नाउ यू माइट से कि नहीं बट ये लॉजिकली रॉन्ग है. यस, बट क्रिएटिविटी में लॉजिक नहीं आता है ना, क्रिएटिविटी में पॉसिबिलिटीज आती हैं. सो अगर आप ऐसा टाइप का कोई एक्सरसाइज ढूंढेंगे, और देर आर मल्टीपल एक्सरसाइजेज ऑनलाइन, मेरे को आप खाली ऑनलाइन जाकर ढूंढेंगे ऐसी एक्सरसाइजेज मिलेंगी, थोड़ा ट्राई कीजिए, बहुत एक्सरसाइजेज है. चाहिए तो मैं डॉक्टर मृणाल को कुछ एक्सरसाइजेज शेयर कर दूंगा, वो आप अगर चाहें तो उनसे इनसे ले सकते हैं. लेकिन पॉइंट वो नहीं है, पॉइंट ये है कि आपको ऐसी चीज़ें देनी है जो प्रॉब्लम सॉल्व करें. प्रॉब्लम्स के ऑनलाइन आपको इजीली सॉल्यूशंस नहीं मिलेंगे, जो पर्सनल कम्युनिटी के प्रॉब्लम्स है, सिटी के प्रॉब्लम्स है, स्कूल के प्रॉब्लम्स है, कॉलेज के प्रॉब्लम, उसके रेडी आंसर्स नहीं है, इन्फॉर्मेशन है. ऐसे प्रॉब्लम्स दीजिए जिनके रेडी आंसर्स अवेलेबल नहीं है, और फिर उनको खुला छोड़ दीजिए, बोलिए चलो जाके इसके आंसर्स, मेरे को 50 आंसर्स चाहिए इसके. ठीक है, मैं आपको प्रॉमिस कर सकता हूं, अगर आप स्टूडेंट्स को खुला छोड़ देंगे, उनको एक प्रॉब्लम दे देंगे कि ये हमें ये चीज़ करनी है, हमें एक दिन के अंदर ये चीज़ खड़ी करनी है, आपके पास एक घंटा है, एक घंटे में 50 तरीके ले आओ कि हम ये एक दिन में ये चीज़ कर सकते हैं. पहले बार वो कहेंगे नहीं हो सकता है सर मैम, उनको बोले नहीं, एक घंटा 10 मिनट है, बस 10 मिनट में मुझे 50 सॉल्यूशन चाहिए. मैं प्रॉमिस करता हूं वो कम से कम 25 सॉल्यूशन लेके आएंगे, और फिर वो खुद ही कहेंगे पता नहीं हमने कैसे इतने सारे लिए हैं. एब्सोल्युटली ओंकार सर, लैटरल थिंकिंग इज डेफिनेटली जो एडवर्ड डी बोनो ने जो लैटरल थिंकिंग हमें दी है, 100% नथिंग बेटर देन एडवर्ड डी बोनो एज अ बेसिस, बेसिक्स जो हैं लैटरल थिंकिंग, क्रिएटिविटी, एब्सोल्युटली. सो कैन यू सी क्रिएटिविटी इज सोर्स टू लिव बेटर आफ्टर लॉकडाउन, और शुड वी स्टिक टू आवर मास्टरी. मैं अविनाश, क्वेश्चन आपका ठीक से समझ नहीं पाया हूँ कि लिव बेटर आफ्टर लॉकडाउन, स्टिक टू आर मास्टरी. आज की तारीख में आप जिस चीज़ में मास्टरी है करते हैं वो कल की मैं आपको एग्जांपल देता हूँ. अगर आप स्कूल में या कॉलेज में जिन बच्चों के साथ को पढ़ा, अगर जो पढ़ रहे हैं, ठीक है, आज जो पढ़ रहे हैं वो 10 साल बाद, 15 साल बाद, 8 साल बाद, 6 साल बाद बाहर निकलेंगे. ठीक है,
उस तब की दुनिया और अब की दुनिया में जमीन आसमान का फर्क है, राइट? तो उनको मास्टरी करवा का इंपॉर्टेंट है, पढ़ाई करवाना इंपॉर्टेंट है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ पढ़ाई की इंपॉर्टेंस नहीं है, मैं खुद इंजीनियर हूँ, ठीक है, एंड मैं जानता हूँ पढ़ाई की कितनी अहमियत है, ये नहीं कह रहा हूँ कि पढ़ाई इंपॉर्टेंट है, लेकिन क्या आप उन्हें दुनिया के लिए डिग्रीज के लिए तैयार कर रहे हैं या आप उन्हें दुनिया के लिए तैयार कर रहे हैं? और दुनिया के लिए तैयार करना है तो अडेप्टेबिलिटी चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए, यू नो, बीइंग एबल टू कम अप विद डिफरेंट आइडियाज, यू नो, फास्टर एंड फास्टर एंड फास्टर, और उसके लिए यू नो क्रिएटिविटी थिंकिंग आना चाहिए, और वो यू नो स्कूल्स कैन डू, यस एंड आर डूइंग अ लॉट, बट वी ऑल्सो हैव टू यू नो बी अ पार्ट ऑफ दैट सोल्यूशन। open-ended questions where creative answers versus correct answers, yeah, absolutely, and class are overloaded with energy, yes, absolutely, Vandana, I have worked with some youngsters, 8 to 10 year old, 12 year olds, and I can tell you ki agar aap unhein unki energy ko agar aap channelize karna chahte hain, aap agar unhein kuch bhi art, koi bhi craft, koi bhi creative usme agar aap channelize karenge, itna brilliant kaam aapko milega ki आप दंग रह जाओगे। आई गेट स्टंड एट टाइम्स सीइंग द काइंड ऑफ वर्क दैट कम्स आउट ऑफ 8 to 10 ईयर ओल्ड्स। इट इज बियॉन्ड माई अंडरस्टैंडिंग कि ये कहाँ से आ रहा है ये सब, बट वो दे हैव दैट नेचुरल एबिलिटी, राइट, टू टैप इन टू थिंक आइडियाज दैट वी आर नॉट टैपिंग इन टू। सो येस एब्सोल्यूटली, प्लीज चैनलाइज देयर एनर्जी इन टू क्रिएटिव परस्यूट्स, बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, और धीमे धीमे पुश मत कीजिए, उन्हें ऑफर करते रहिए, किसी ना किसी को कुछ ना कुछ पसंद आएगा, किसी को डांस पसंद आएगा, किसी को म्यूजिक पसंद आएगा, किसी को ड्राइंग पसंद आएगा, इट्स ओके, ठीक है, किसी को क्राफ्ट पसंद आएगा, स्लोली स्लोली दे विल स्टार्ट एक्सप्लोरिंग मोर। देर आर फ्यू पीपल हु वो अगर वो क्रिटिसाइज करते हैं, ठीक है, इफ दे क्रिटिसाइज यू एंड पीपल विल, राइट, and it is their right to criticize because you know it's a free world, unhe lagta hai ki aap galat ho, no problem, point ye hai ki you know are you going to stop thinking in that way, you shouldn't, which you will not, can you convince every single person that you are that you your possibilities should be looked at, no, it's that's not also not going to work, so what can you do, ठीक है, what you can do is you can either try and fight with them which is pointless, or you can only work with the few people who agree with you and build something, right, when you start creating something, वो कहते हैं ना कि अकेले चलता चला गया और कारमा बनते गया, right, so if you believe that you know you and you are the only one, as long as you believe in it, as long as you think that yes I have something, start working, create something, try it out, fail, it's okay, do it in your spare time, keep building till you get to a point where you have something interesting, then share it with a few people, maybe one person or two people will say wow this is interesting I will join you, and they will, right, jab you know jitne bhi aaj ki tarikh mein jo bade naam hain, you know whether it's in business or any other place, when they started off alone or in one or two people, that's how they started off, right, you know whether it is Jeff Bezos or whether it is you know people like Narayan Murthy, या यू नो फाउंडर्स ऑफ यू नो गूगल जो भी हैं, ठीक है, टेस्ला के जितने लोगों ने भी शुरू किया, दे स्टार्टेड ऑफ अलोन, दे बिलीव्ड इन समथिंग, पीपल क्रिटिसाइज देम, दे सेड ओके फाइन, लेट मी कीप वर्किंग टिल आई कैन प्रूव माई सेल्फ राइट, आई डोंट नीड टू प्रूव एनीवन एल्स रॉन्ग, एंड दैट्स हाउ यू नो एंड विल यू ऑलवेज सक्सीड, नो, बट दैट्स द फन ऑफ इट। How can we channelize in the initial stage? Channelize the creativity in the initial stage for children or for people like us, you know, of a slightly older age? Which of the two? Both would be slightly different. Okay, so let me just, you know, since you've not, you know, clarified, let me, if it is children, you know, what you do, ki bachcho ko na क्रिएटिविटी ऐसे थॉट प्रोसेस देने की जरूरत नहीं कि भाई ये करोगे तो आप क्रिएटिव, उनको उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, उन्हें आपको अलग अलग यू नो चीज़ें देनी है करने के लिए, राइट, सो फॉर इंस्टेंस मैं एक सेशन करता हूँ जिसमें सुपर हीरोज के ऊपर, गुड इवनिंग मिस्टर राइसोनी, सच अ प्लेजर टू हैव यू जॉइन अस, थैंक यू सो मच फॉर दिस प्लेटफॉर्म, ओके, सो
Shubhangi, I agree. Creativity cannot come out as a hobby or a passion. It can be pressurized, and that is what I mean, that you have to give people an opportunity to try things out. I'll give you an example. There's this girl, you know, she you know, like hum kehte hain na passion, hum kehte hain purpose, कि ये मेरा ये पैशन, यू नो, पैशन और पर्पस और वो सब है ना, मेरे करियर के साथ मिल गया. तुम कितने लकी हो, तुम्हें जो पसंद है वो तुम करते हो, यू नो, वी से ऑल दीज थिंग्स एंड ऑफ कोर्स, राइट? बट इमेजिन, यू नो, दिस गर्ल, शी, यू नो, शी इज़ वन ऑफ द मोस्ट प्रोमिनेंट एंड वन ऑफ द बेस्ट फॉर्मूला वन फीमेल रेसर्स इन द वर्ल्ड, राइट? Now, how did she get started? She had no idea that she wanted to, you know, learn how to race. Her family had no idea, right? No one in her family was a racing driver. The family just gave their children different idea options. Ye bhi try karo, wo bhi try karo, aise bhi try karo, waise bhi try karo. And bacche karte gaye, kisi ne ye try kiya, kisi ne wo try kiya, nahi padhaya, chhod diya. Hum log kya karte hain? If we ask kids ki bhai kya karna chahoge, bolenge mujhe football khelna hai. Theek hai, football khelo. Football khelna shuru kiya, bore ho gaye. Are nahi, aise kaise chhod diya? Har cheez chhod nahi sakte. Nahi, I understand ki, you know, you can't just keep quitting everything. But sometimes you have to take a call ki is it, why are they not interested? Maybe there's something else. तो आप अगर उन्हें ये बोलोगे कि भाई ये ले लो एक साल के लिए, उससे वजह चलो एक काम करो, ट्रायल सेशन लो, ये ट्राई करो, ड्राइंग ट्राई करो, राइटिंग ट्राई करो, क्राफ्ट्स ट्राई करो, ओरिगेमी ट्राई करो, यू नो, द मोर यू लेट देम ट्राई थिंग्स आउट, द मोर दे फाइंड समथिंग इंटरेस्टिंग. पसंद आया, करने दो. अगर उन्हें म्यूजिक पसंद आया, लेट देम ट्राई फॉर अ व्हाइल. सो वो, आई कंप्लीटली अग्री, आप फोर्स नहीं कर सकते हो किसी को भी, यू नो, क्रिएटिव बनाने में. बट ऑल यू कैन डू इज ऑफर, यू नो, possibilities. All you can do is make facilitate it for them, children as well as adults. Yes, Deep, how do you inculcate creativity in teenagers? They are fantastic ideas. Okay, the only the one thing that aapne dhyan rakhna hai is that and this is something I also, you know, tend to you know, skip at times, is that, you know, they are trying to understand the world, right? They have become independent, more or less, in their thinking. And वो दुनिया को समझने की कोशिश कर रहे हैं. And उन्हें वो space देने की ज़रूरत है कि तुम दुनिया को समझो. हमने एक sandbox बनाया है. School, colleges वगैरह क्या होता है कि ये ऐसी जगह होती हैं जहाँ पे आपको risk लेने की आपके पास एक possibility है. Protected environment में कोई कुछ गड़बड़ नहीं हो जाएगी बहुत बड़ी अगर तो. The school, college, homes should facilitate that risk-taking ability. के भाई try करो. नहीं हुआ, marks नहीं कटेंगे, right? नहीं हुआ, you know, fail जाओगे. It's okay. ये चार time attempt, तीन attempt है ना? वो कहते हैं ना जैसे monopoly में get out of jail free. तीन बारी attempt करो, नहीं हुआ, no problem. तीन time तक कोई count नहीं होगा आपके marks. तो वो बच्चा क्या सोचे, ठीक है, मेरे पास तीन अटेम्प्ट है ट्राई करने के लिए. अगर नहीं हुआ तीन बार में, कुछ नई चीजें नहीं हुई तो भी प्रॉब्लम नहीं है, मेरा कुछ मार्क्स नहीं कटने वाला है, मेरे कोई ये नहीं. कम काम होगा, बट जो काम होगा वो क्रिएटिव होगा, राइट? बिकॉज आप एक्सपेरिमेंट करके फेल होने का मौका दे रहे हो, फेल होने की परमिशन दे रहे हो, कह रहे हो फेल हो जाओ, ठीक है. मैं ना एक आपको एग्जांपल देता हूँ. मैं सेल्स से बहुत मुझे डर लगता था, सेलिंग करने से, ठीक है, बहुत डर लगता था. तो जब मैं किसी के साथ मेंटोरिंग ले रहा था, तो यू नो, बहुत बंदा जो मुझे सिखा रहा था बड़ा क्रिएटिव बंदा था. तो उसने मेरे को कहा, अब उसने कहीं से तो सीखा होगा, डजंट मैटर, राइट? हम कहीं ना कहीं से सीख के ही देते हैं. उसने क्या कहा, उसने मेरे को कहा, एक काम कर सॉरिन, बाहर जा, आई वॉन्ट यू टू गेट 10 रिजेक्शंस, ठीक है, जितने क्रिएटिव वे से तू रिजेक्ट हो सकता है उतने रिजेक्ट हो गया. सो व्हाट आई डिड वाज, आई सेड, अच्छा रिजेक्ट हो क्या आना है? बोले हाँ, एक भी सेल नहीं होना चाहिए, जा बाहर, रिजेक्ट हो गया. सो आई वेंट आउटसाइड एंड आई वाज कॉन्फिडेंट, हाँ मेरे को रिजेक्ट होना है, तो अब मैं और मुझे मजे से रिजेक्ट होना है, राइट? सो आई वेंट आउट एंड आई डिड ऑन पर्पस स्टार्टेड डूइंग थिंग्स विच आई वुड गेट रिजेक्टेड, और उसमें मुझे दो सेल मिल गए, सेल्स भी हो गए मेरे, इवन आफ्टर आई ट्राइड नॉट टू. पॉइंट क्या है कि मुझे फेल होने का परमिशन मिला. I was given the permission to fail. Ki it's okay. It's not okay to fail. You should fail. I said, okay, let me go out and fail. And I realized I could not fail, even though I tried to fail. Similarly, if you give children the permission to fail, saying go out there, ensure ki ye 10 bar cheeze karo, 100 bar galat hona chahiye. Bachche bolenge, hain? Galat hona chahiye. Bole, haan, because sahi galat kuch hai nahi. Wo 10 bar kuch atrangi bana ke layenge, aisi cheeze leke aayenge jo aapne kabhi sochi nahi hogi. Agar aap kahoge, mere ko ye exactly aisa hi chahiye, तो वो करेंगे ही नहीं, ट्राई करेंगे तो ठीक से होना नहीं है, डांट पड़ेगी.
We need to give them chances. Absolutely, Swati. There is no. That is what Sir Ken Robinson says, that they are born creative, and we just mess up the children. We don't have to make them creative. We just have to let them be. You are absolutely right. We just have to give them that, facilitate, give them the opportunity. They're naturally creative. Superb. Yes, give them more offers. And Nilima, what they see is what they do, right? There is a saying ki aap bacche aapko copy karte hain, you know, school mein ho, kahin bhi ho. Aap agar cheezein, nayi cheezein try karenge, aap apne aap ko permission denge to try and fail, the children will also learn from that, and they'll say, if my teacher can you know, try things out and she can fail, so can I. Right? If we are constantly thinking, nay, I can't fail, then the children will also do that. They'll also say, I can't fail. We can motivate someone, yes, absolutely. Subhangi, the best way to motivate someone to be more creative is by being more creative yourself, which means you start doing things that can make you more creative, start doing exercises that can make you more creative. The more creative you can get, others will see it, they'll get inspired. Others will want to learn from you. They will come to you and say, wow, Shubhangi, how did you, you know, come up with this idea? And then you'll say, this is what I did. Share. The more you share what you know, the more you learn. If you know something that makes you more creative, share it with people. Let them come to you. I give you another example. I was talking to someone yesterday, and they said that, you know, in this time, you know, I am trying to figure out how to reach out to more people. How do I, you know, get people to trust my brand? You know, no one knows me. I said, do what is best is give your knowledge, give your understanding, give your experience, your insights for free. Put it as an ebook, put it as a book, put it as a webinar, put it as a video. Let people experience what you can do from here and from here. The more people, you know, experience it, the more they will want to connect with you. The more they will connect with you, at some point they will may become customers, right? It's a simple solution, but it needs you to be creatively approach it. What can I bring in terms of value? You have to think, what value can I bring to my users? What value can I bring to my prospective clients? You have to give them value even before the sale happens. Parents parents are afraid of the future. Avinash, very, very, very good question. And again, I don't have a, you know, there is no one size fits all answer to this. Parents are afraid, and you know, basically, you know, I will not say that it's okay, let the parents worry about it, let them do. I will not say that, because, you know, it is not something that will apply to everyone. It will depend from case to case. And on this forum, I can't just, you know, talk for someone specifically. I don't know their backgrounds. The only thing I would say is that, okay, so I'll give you an example. Let's say you, and this is something that many schools do, so it's not something new that I have come up with, but let's say you want to teach kids, you know, geography, you know, in an interesting way, right? Geography is education. It's not some extracurricular. Now, one thing you can do is just open up the book and say, you know, savanna mein ye hua, yahan pe ye hua, Africa mein ye hua, and which is, can become boring, right? The other thing, what you can do is you ask each child to come up with their date of birth. So let's say my, 03, so 19th March, right, for instance. So you take 19, you take 03 or 27, whatever, right? One becomes the latitude, the other thing becomes the longitude, right? And you then decide north, south. So then basically each child goes onto the map, finds out their latitude, longitude as per their date of birth, and puts their name on it as a flag, saying, this point is me, right? Now, let's say that point is in Africa, in say Uganda. So that kid has to now go to that latitude, longitude, Google hai, use technology, and they go and find out wahan pe kya hai, what kind of, you know, what kind of terrain is there. So they say, you know, Saurin, my name is Saurin Desai, my date of birth is 19th March, 1933, this is the latitude, this is the longitude, this is where my map is, and yahan pe the terrain is this. This is my country, right? Because my date of birth is there. In my country,
or my city or this place, वहाँ का terrain. Now the kid has a certain ownership of it because मेरा date of birth के साथ ये match करता है, right? All of a sudden, it's become interesting for them. It's not just about trying to study, geography. It's about this is connected to me in some way. Right? It's just a simple example. But like these, there are so many games that you can come up with. This is from a book that I read recently about how you can make any subject interesting for children. Right? Noun is introduced by playing the game. Yeah, absolutely. There are so many. You'll have to try it out. Can we introduce a gaming method? You should. And I'm sure there are, Sachin, there are many schools, many formats, that are already doing that, introducing gaming as a mechanism, to teach. Kirani, yes, but things are changing. I'm very optimistic about the future, about the education system. Things are changing at a fantastic level and some amazing work is happening. Yes, it is some places a lot of paperwork, etc. There is a lot of change happening. Okay. It's 6 o'clock. So we can go on and on with this. I honestly would love to continue. I'm having an awesome time, but we're done with the hour and we have to conclude. So what I will say, leave you with is be intensely curious about everything as much as you can. Read a lot, write a bit every day if you can. Read different things, read literature, read geography, read history, read economics, read all kinds of things, right? Talk to one person you've never spoken to in your life. Just message someone you've known for a while but not really spoken and say, hey, can we catch up for a short chat? I just wanted to know what you do better, right? And look for interesting people. If you've never spoken to an economist, find an economist, talk to that person. If you've never spoken to a gemologist, talk to a gemologist. You never know what interesting things you might find, right? So what are you seeing today that others are not seeing, that you've not seen yesterday? What are you thinking today that others are not thinking, that you've not thought yesterday? What are you doing today that you've not done yesterday, others are not doing today, right? If you just keep thinking of this, just keep asking the right questions, very soon you will start getting more creative. People around you will get inspired. They will start exploring creativity. And if we just all start looking, becoming more and more creative, as a community, as a country, we will start inspiring. We will start making India, and those things will need to be fused with creativity. And jugaad hai, ye nahi hai. But it needs to become. We should be creative in every home, creative in every business, creative in every profession. People around the world should be saying, "Yar, ye kya ho gaya hai? India se, alag-alag ideas aate ja rahe hain, naye businesses aa rahe hain, innovations aa rahe hain. People should be copying from us rather than we saying hum inka copy ho raha hai. People should be saying, "Arey, ye India se ye kuch idea aaya hai, we have to duplicate that in our country." That is what my dream is. Ki we should become one of the most creative and innovative countries in the world, and it is possible. The step starts today, right? So thank you very much. Thank you, to all of you for being a part of this, conversation, for being so engaging and interactive. I really enjoyed this. Thank you, Dr. Mrunal. Thank you, Raisoni sir. You can be through, the group, be in touch. If you need any further information, feel free to get in touch with them and they will get that information from you and I'll be happy to share it. All right. So have a wonderful, wonderful evening. Have a wonderful weekend. Have a wonderful post-lockdown. But until things settle down, try and stay at home. Okay? Stay home, stay safe, stay creative. Good night. Good evening.